नमस्कार दोस्तों, आप सबका आप सभी के चैनल एसके प्लम्बिंग वर्क्स में स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने अपना ही चैनल एसके प्लम्बिंग वर्क्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साइड में बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, आज मैं आप सभी के बीच में एक प्लम्बिंग का नहीं उससे अलग वीडियो लेके आया हूँ। यह श्रावण का महीना चल रहा है। इस महीने में बहुत बड़ा कावड़ यात्रा निकलता है, जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है कावड़ यात्री होते हैं। तो आज दोस्तों हमारा जो एसके प्लम्बिंग वर्क्स टीम है उनकी सेवा में लगा रहेगा, जिसमें जल और फल दोनों की व्यवस्था है। इसमें हमारी पूरी टीम ने काफी मेहनत की है, जिसके कारण हमारा जो प्रोग्राम है भव्य और दिव्य हो गया। आप सब इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।